हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल डियर सर स्टडी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में अपनी बात करेंगे रेलवे एएलपी में एक ब्रेकिंग न्यूज आई है। बहुत बड़ी खबर आ रही है कि जो रिजल्ट के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, वीडियो को पूरे एंड तक देखिए, पूरी चर्चा करेंगे कि जो रेलवे में एएलपी का है, जो सीबीटी 1 का रिजल्ट कब तक आएगा, कब फाइनल आंसर की आएगी, कब नॉर्मलाइजेशन होगा, इनके बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जो वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब वाला, उसे प्रेस कर लीजिए। डियर सर स्टडी को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसे ही डियर सर स्टडी की तरफ से जो भी वीडियो आएगा तो सबसे पहले आपको पास पहुंचेगा नोटिस। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक ग्रुप डी का एग्ज़ाम नहीं दिया है, या जो आरपीएफ की तैयारी कर रहे हैं या जीडी की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए सुनहरा अवसर है कि डियर सर स्टडी चैनल पे डेली साइंस का जनरल साइंस की क्वेश्चन डाले जा रहे हैं। और अब तक जितने रेलवे में क्वेश्चन आए हैं वो भी आप बताए जा रहे हैं, तो आप वहाँ पे डेली देख सकते हो। चलिए दोस्तों, आपको अपनी चर्चा कर लेते हैं रिजल्ट के बारे में। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको सच्चाई बताता हूँ कि ये कभी कोई कह रहा है कि अक्टूबर में रिजल्ट आएगा, कोई कह रहा है 10 अक्टूबर को, कोई 15 अक्टूबर को। पहले 10 अक्टूबर बोल रहे थे, या 15 अक्टूबर का बोल रहे हैं, कोई 18 अक्टूबर का बोल रहे थे, तो 18 अक्टूबर का बोल रहे हैं, 15 भी। हाँ, तो उसके बाद कोई कह रहा है कि अक्टूबर के एंड में आएगा। तो ये सब है जो दोस्तों झूठी बातें हैं, इनको कुछ भी पता नहीं है, लेकिन ये सीधे अपने आइडिया लगा रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि अभी तक रेलवे ने कोई भी ऑफिशियल नोटिस किसी भी आरआरबी पे नहीं डाला है दोस्तों। कि जैसे कि अकॉर्डिंग टू रूल मैं बता देता हूँ आपको, इस वीडियो में मैं आपको कट ऑफ के बारे में बताऊँगा, सॉरी कट ऑफ क्या, इसके रिजल्ट के बारे में बताऊँगा। चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि जो संभावित है डेट है वो क्या है। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे आरआरबी की ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट, इस पर आपको मिल जाएगा फर्स्ट एंड सेकंड के। ये देख लीजिए, फर्स्ट स्टेज सीबीटी इज नवंबर 2018 विल बी नोटिफाइड, कि यानी 2 नवंबर 2018 के अंदर, यानी नवंबर में इसका रिजल्ट दोस्तों आ जाएगा। नवंबर में कैसे आएगा दोस्तों? अभी तक 15 अक्टूबर, 15 दिन अक्टूबर के पड़े हैं, आप कह रहे हैं कि नवंबर में आएगा। उसका मैं रीजन बता रहा हूँ कि नवंबर में क्यों आएगा। दोस्तों अभी आपको पता है कि रेलवे ने जो आपत्तियां मांगी थी उसका जो निस्तारण होके उनकी फाइनल आंसर की जारी करेगा। पहले वो आंसर के आने के बाद उसके बाद नॉर्मलाइजेशन होगा। तो 15 दिनों में यही काम होगा, नॉर्मलाइजेशन और फाइनल आंसर के आने वाली है, अभी आ जाएगी कुछ ही दिनों में। तो जैसे भी आएगी तो वीडियो के माध्यम में आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और नॉर्मलाइजेशन होगा उसके बाद नवंबर के फर्स्ट वीक या 3-4 नवंबर 5 नवंबर तक इसका रिजल्ट आ जाएगा। तो दोस्तों तब जाके इसका रिजल्ट आएगा, तब ये नवंबर बोल रहे हैं, तो ये नवंबर में ही आएगा। जहाँ तक है कि काफ़ी यूट्यूब चैनल पे ये हो रखा है कि अक्टूबर में आएगा, अक्टूबर एंड में नहीं आएगा दोस्तों। क्योंकि पहले खबर आ रही थी कि 15 अक्टूबर 10 अक्टूबर तक रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन ये कुछ भी नहीं है, सभी आइडिया अपने अपने लगा रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और शेयर करना। बेस्ट ऑफ लक।